अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स। बदलते मौसम के कारण आजकल हमारे गले में ख़राश या फिर दर्द रहता है, तो इसके लिए आज हम अदरक और काली मिर्च से चाय बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमने ले लिया है 1 इंच अदरक, 4 से 5 काली मिर्च। ये हमारे बागान की सूखी हुई काली मिर्च है। यहाँ साइड में मैंने पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो अभी हम इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से कूट लेंगे। इनको कूटने के बाद गर्म पानी में हम इसे डाल देंगे। अब अभी हम इसे 3 से 4 मिनट तक उबालेंगे। साथ ही हम इसमें 1 चम्मच चीनी, थोड़ी सी नमक, 1 टुकड़ा तेज़पत्ता डाल देंगे। आप इसमें चीनी के अलावा शहद भी डाल सकते हैं। तो ये हमारा हो चुका है, तो अभी हम इसे छान लेंगे। इसी के साथ ही हम 1 टुकड़ा अदरक को दोनों साइड से 1 मिनट के लिए बराबर बराबर जला लेंगे। इससे गले के ख़राश में बहुत आराम मिलता है। तो आप भी मेरे इस नुस्खे को घर में ट्राई कर सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। टेक केयर।